Hey, I got something to say. अभी टाइम हो रहा है सुबह के 10 और अभी मैंने जस्ट स्ट्रीम एंड ही करी है। देखो स्ट्रीम एंडिंग चल रहा है और अभी खाना खाना है और फिर पीसी बिल्ड कराने जाना है। यार ये पीसी बहुत बेटी दे रहा है। इसके जो पोर्ट है ना ये नीचे पीसी ये वाले ये पैर से दिखा ये वाले पोर्ट बहुत बेटी दे रहे हैं यार। कि इसमें एक ही मेरे ख्याल से 3.0 वाला पोर्ट होता है ना जिसमें एलगाटो लगता है, वो इतना बेटी दे रहा है वे। चाहे तो वो खुद चलता है अकेला, चाहे वाईफाई को चलाता है। अगर वो तार निकाल के मैं दोबारा लगाऊं ना ये वाईफाई डिस्कनेक्ट हो जाता है। बहुत बीटी दे रहा है। तो आज इसको अपग्रेड करवा के आते हैं। तो पहले अभी खाना खाना है, खाना खा के कपड़े बदलने हैं जस्ट, फिर मिलते हैं उसके बाद। लड़का रेडी हो चुका है गाइस, बस अब सिर्फ पीसी से सीपीयू को अलग करना है, सारी वायरिंग हटानी है वायरिंग वगैरह हटानी है। देख लो ये सारा मैसअप हुआ पड़ा है यहाँ पे। और रोमियो को कॉल करना था, वो कर दिया। बस अभी 10 मिनट में निकल रहे हैं यहाँ से, सीधा बाइक पे मिलते हैं आपको। और जो भी ये बोल रहे हैं ना, जो भी ये बोल रहे हैं मास्क हटाओ, मास्क नेक्स्ट वीडियो में हटेगा। अगर इस वीडियो पे 200 लाइक्स हो गए तो नेक्स्ट वीडियो बिना मास्क के बनेगी। बस ये वीडियो मास्क से ही बनेगी। सो बाइक पे तो आ गई। बस अब रोमियो के घर तक इसको ऐसे आगे रख के लेके जाना पड़ेगा। और रोमियो मिलेगा तो उसको दे देंगे, पीछे पकड़ के बैठ जाएगा। तो बस यहीं पास में है रोमियो घर, और रोमियो से मिलाते हैं। मैं उसको रोमियो को क्यों कह रहा हूँ वो भी बताते हैं। चलो चलते हैं। दिखते यार इससे फोन से बनाना ही बहुत मुश्किल है। Hey, I got something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. जैसे अपने दिल्ली में कंप्यूटर मार्केट नेहरू प्लेस में है, वैसे हमारे हिसार में ये थोड़ी सी जगह में ही है। मतलब छोटी सी कंप्यूटर मार्केट है। तो यहीं पे आए हैं पीसी बिल्ड करवाने। तो भैया से स्पेसिफिकेशन की बात हो गई है, सब प्रोडक्ट बता दिया मैंने क्या क्या लगाना है। तो भैया ये बिल्ड कर रहे हैं। तो पीसी बिल्ड करवाने के बाद हम गए थे पिज़्ज़ा खाने। पिज़्ज़ा पार्टी रोमियो ने दी थी, क्योंकि मेरा सारा खर्चा तो पीसी पे ही हो गया था। बच्चे पैसे थे रोमियो के पास, तो पिज़्ज़ा पार्टी रोमियो ने दिया है। तो बस अब ये कुछ क्लिप्स हैं घर वापसी की। सो गाइस फाइनली वी आर बैक एट होम। आपको पीछे सीपीयू दिख ही रहा होगा। तो जल्दी से अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। और स्पेसिफिकेशन मैं अभी थोड़ी देर में बता दूंगा अनबॉक्स करने के बाद। और आते आते रास्ते में अमेजोन वाले का भी कॉल आ गया था, कुछ सामान मंगा रखा था, वो भी दिखाते हैं अनबॉक्स करके। तो चलो यार सबसे पहले तो सीपीयू की अनबॉक्सिंग करते हैं। I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness. ये केबल एलईडी कनेक्ट करने के लिए उसने पुरानी दे दी थी फ्री में। हम भी ले ही लेते हैं। फ्री का सामान कौन छोड़ता है गाइस, फ्री का सामान तो रखना चाहिए। रुको यार अकेले इसको निकालना है मुश्किल है। रुको मैं निकाल लेता हूँ इसको, फिर वीडियो बनाता हूँ। इसको निकालने का तरीका उल्टा ही करना पड़ेगा इसको। Here we go। अच्छा उल्टा है, रुको रुको सीधा करते हैं। फुल पैक करके दिया था उन्होंने, फुल पैक। Here we go। अच्छा रुको, here we go।
ये रहा पीसी। RGB 3 फैन है सामने, चलेगा तो बढ़िया लगेगा। और स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो पहले वाले CPU में क्या था, हाँ i3 था, और इसमें i5 6th जनरेशन है, वो i3 4th जनरेशन था। पहले वाले में GT 730 ग्राफिक कार्ड था, इसमें 1050 Ti लगवाया ताकि GT 5 भी चल जाए। चलती तो उसमें भी थी, मतलब स्ट्रीम भी हो जाए। बाकी उसमें 8 GB रैम थी, इसमें 16 GB रैम है। मदरबोर्ड चेंज किया है, मदरबोर्ड उसमें पुराने वाला था, इसमें नया, क्योंकि प्रोसेसर पुराना था तो उसमें छोटा मदरबोर्ड था, इसमें बड़े वाला मदरबोर्ड लगवाया है। इसमें USB 3.0 के ज़्यादा पोर्ट है उससे, उसमें थोड़े थे। और रैम भी बढ़वाई है, उसमें 8 GB रैम थी, इसमें 16 GB रैम है। पावर सप्लाई सेम ही है, SSD भी सेम है। हार्ड डिस्क 1 TB की करवाई है। बाकी अब चला के देखते हैं किस तरह चलता है। सबसे पहले तो सारा का सारा ये साफ करना है, जमा मैसअप होया पड़ा है, पहले सारा साफ करना है, सफाई करके फिर सारा सेटअप रखूंगा। और हाँ, इसकी तो अनबॉक्सिंग कर दी, ये तो दिखाया ही नहीं आपको क्या है। चाकू कहाँ पे है? Let's unbox this. पैकिंग इनके अमेज़न वालों की खुली नहीं रही भाई साहब। ये बिल्ला छोड़ो, तुम एड्रेस देख लो। एड्रेस तुमने फ्रंट से देख लिया कर। ओके लिनोवो की पैकिंग बढ़िया बढ़िया, समझ गए लिनोवो देख के। वेबकैम है, वेबकैम देखो, वेबकैम। चलो अनबॉक्स करते हैं इसको। हियर वी गो। कैमरा, USB पोर्ट, केबल तो ठीक बड़ी दे रखी है। क्वालिटी देखेंगे ना किस तरह की वेरी। और देखते हैं क्या है। यूजर मैनुअल कुछ नहीं, फेंको। सीखना तो अपने YouTube वीडियो से गए। ये कैमरा है, ओके, कवर भी दे रखा है, बढ़िया। चलो मैं इसको सेटअप कर लूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ किस तरह का लगता है। गाइस फाइनली पीसी चल चुका है एकदम मक्खन की तरह। ये देखो CPU में क्या RGB लाइट चल रही है। रुको मैं एक बार लाइट बंद करके आता हूँ, अंधेरा करता हूँ, फिर देखना क्या मजा आएगा RGB का। लेट्स गो, हियर वी गो। ये देखो क्या लग रहा है ना, मस्त खर्चा कर दिया गाइस, खर्चा। अब बस ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करना है, भी नहीं ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल है, 2-3 सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने हैं, वो इंस्टॉल कर लेते हैं। मिलते हैं फिर स्ट्रीम पे। गाइस अगर यार वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, 200 लाइक्स वाला गोल याद रखना। अगर 200 लाइक्स हो गए तो नेक्स्ट व्लॉग में फेस रिवील पक्का। तो चलो यार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। बाय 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 बाय। But I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling, bitch.